जी अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका सज्जाद जाफरी और आप मेरा यूट्यूब चैनल असगर पीटर इंजीनियरिंग देख रहे हैं। और आज हम जो है ना एक इंजन को जो है ना देखने वाले हैं। तो क्या है उस इंजन को मसला क्या है वो भी देखने वाले हैं। तो चलते हैं, इंजन की तरफ जा रहे हैं। पेड़ दिख रहे हैं सामने, पैर सोट पे लग गए बसनी हाथ सुखी है। तो ये जो है ना जगह जो है ना वो इन्होंने ना पानी लगा दिया है इसको, जो बाग है ना इसको। तो ये हमारा इंजन पे आ रहा है, मैं बैक कैमरा जो है ना वो ऑन करने वाला हूँ। तो ये जी हमारा इंजन केम एंड हालत सेट कर दे सा। तो ये है जी तेल कर दाग बैरंग टूट पे तो जी ये इंजन जो है ना फुल खुल चुका है, पीटर इंजन। ये आप देख सकते हैं इसका अंजर पंजर हो गया है और ये बॉडी जो है ना फुल ख़राब हो चुकी है। मेन वाली जगह जो है ना जो है ना किसान हमारा जो है ना वो परेशान बैठा हुआ है अब कि अब जो है ना बहुत सारा खर्च होने वाला है। तो क्रैंक वगैरह और बाकी जो है नया सामान वो अभी आएगा, ये सरगोदा जाएगा तो फिर आएगा तो इसका काम होगा सही। इसकी जो है ना नलाई धलाई जैसे करते हैं सर्विस करेंगे, इसकी सर्विस करेंगे। तो अगली वीडियो में मिलते हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो जब सामान आएगा तो फिर वीडियो बनाएंगे। तो थैंक यू, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। कि चाचे दे बड़े हालात और जेड़े ना अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आपके लिए नई वीडियो लेकर आया हूँ असगर पीटर इंजीनियरिंग के चैनल से। तो ये कल हमने इंजन जो खोला था वो अब जो है ना वो जोड़ने वाले हैं, रिपेयर करने वाले हैं इसको। तो ये इसका पुराना सामान जो है ना वो नहला रहे हैं, धो रहे हैं इसको। ये इसका ब्लॉक है, इसका जो है ना वो मेन वाला बुश ख़राब था वो लग चुका है नया। ये पुराना स्वेयर पार्ट इसका अपना है और ये क्रैंक बिगन 100 नंबर पे है और मेन देखते हैं मेन के ऊपर लिखा हुआ होगा। तो जी ये हमारा नया स्पेयर पार्ट इंजन का है, टोटली जवेद कराची है। तो इसको अभी खोलते हैं, सारे अनबॉक्स करते हैं। तो पहले ही हमारा आता है ये गरारी सेट जवेद कराची का, बहुत ही अच्छा मटेरियल है जवेद का। तो इसको भी जो है ना अनबॉक्स करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो जी ये माशाल्लाह से हमारा इंजन का गरारी सेट है, बहुत ही खूबसूरत ब्लैक कलर में। ये देख सकते हैं आप, हैंडल शाफ्ट वाली गरारी है। और ये जो है ना केम गरारी।
गरारी है और ये चंद वाली, तो ये निकाल लेते हैं। ये आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत मटेरियल है और बहुत अच्छा है, हाई क्वालिटी का है। जिसने अभी तक ट्राई नहीं किया वो ट्राई एक बार करे अपने इंजन में, तो उसको बहुत अच्छा जो है ना एक्सपीरियंस देगा और मज़ा भी देगा इंजन को। तो ये आगे हम आते हैं, ये जावेद कराची के रिंग है। 3 HP LD 1110 है। तो ये अंदर से फिर जो लगाएंगे तो फिर बताएंगे। ये आगे हमारा पिस्टन आ जाता है। तो इसको अनबॉक्स करते हैं। पानी नूर और ताड़न भाई बनी है, मैं फोन किया खलत मैंने वो गई पानी ना कुछ चलना हो मंजन जेड़ा मराया साल का नंबर हां मैं हूं तो खाद में आता मैं पानी नहीं ऊपर नहीं मीटर वागा लकमा वो पहला किलो भाजी के बंदा भाजी करेगा। तो उसको साइड पर रख देते हैं यहाँ पर। तो आगे है सलीप जी जावेद कराची की, माशाल्लाह। बड़ा बाल्टी बड़ी लाल लगा इसको साइड पर डब्बे को रख देते हैं। तो ये है जी सलीप हमारे इंजन की, माशाल्लाह बहुत ही जो है खूबसूरत स्पेयर पार्ट है और अच्छा भी है, हाई क्वालिटी। तो साइड पर रख देते हैं। और आगे है जी गवर्नर सज्जद, और ये है गवर्नर, इसको जो स्पीड को जो कंट्रोल करता है ये वो गवर्नर है जावेद कराची का। और ये हमारा आगे ऑयल पंप है। और ये है रेस प्लेट, इसके साथ रेस दी जाती है। और इसके ऊपर जो है ये रेस वाला कोई नहीं। और गैस्केट एंड संगत है जैसे करार है जैसे गाट लड़े को सीकेडी का गैस्केट। और ये है गवर्नर गिरारी वाला बुश जावेद कराची, ब्यूटीफुल। और व्हील सील जावेद कराची की ये भी है। और नोजल प्लंजर वगैरह सब सामान यहाँ पर है। तो आगे वीडियो की तरफ जाते हैं। इसको जगह बना देता हूँ। तो जो है ना ब्लॉक जो ना और उसको धो रहे हैं अभी, जो अंदर कचरा है ना वो निकाल रहे हैं। तो मैं भी अभी कोई काम शुरू करता हूँ इसको। ये आज है ना वो कल वाले चाचा हैं अंकल, कल वाले अंकल हैं जो कल परेशान बैठे, आज बहुत खुश हैं सामान देखकर। इंशाल्लाह सही चलेगा। तो अभी इसको हैंड पंप पर जो है ना वो नहला रहे हैं। नहीं बढ़ रहा
है तो धूप नहीं गया अंदरू अंदरू सही करके दबे ये चाहिए नहीं रखते वाह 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 माशाल्लाह। और ये जो है वो नहला चुके हैं, इसको धो चुके हैं, तो अभी जो है ना इसकी चैम्बर की बारी आ जाती है जो इसके अंदर उबलैल डालता है। तो ये जैन है चैम्बर वाला, बॉडी और चैम्बर के अंदर जो लगता है वो बलाइल को जो कंट्रोल करता है मतलब। तो ये मैं अभी लगो ट्रेनर पे लगा दिया, इसको जो है गीला करके लगाता हूँ। नहर का पानी आ रहा है। यहाँ पर ट्यूब लगा कर मैं अभी इसको जो है फिट कर देता हूँ। चैम्बर जो है ये काम कंप्लीट हो चुका है। एक ही है, एक ही है। ये हमारा जो है बॉडी ब्लॉक वो कंप्लीट हो चुका है, चैम्बर लग चुकी है। ये बीच में नहीं थी जैन के, तो ये यहाँ पर ले आए हैं, यहाँ से ही ले आए हैं। ये काट लेना है, इसको काट लेते हैं। तो ये देख सकते हैं ये कंप्लीट हो चुका है। इसकी अब जो है ना चन वेट और बाकी सामान जो है ना फ्लंच गवर्नर वाला तो स्लीप लग चुका है अंदर, पिस्टन को गवर्नर गिरारी में बुश भी लग चुका है और चन वेट भी लग चुका है। आयल फिल्टर भी कंप्लीट और मैं कनेक्टर रॉड और पिस्टन को ना वो लगा रहा हूँ गजन पिन। अभी मैं फिट करने वाला हूँ दोनों चीज़ों को मिक्स। तो अभी कनेक्टर रॉड के अंदर पिस्टन जो है ना वो लग चुका है। हैंडल गिरारी लग चुकी है हैंडल पिन के ऊपर, और अभी इसको मैं जो है ना वो गिरारी बक्से में लगा दूंगा। तो नोज़ल जो है ना वो मैंने डाल दिया है ऑटोमाइजर के अंदर। तो अभी जो है ना डीजल पंप के अंदर प्लंजर में डालने वाला हूँ।
ये है 5547 नंबर असली 20 हॉर्स पावर। तो जी खुल चुका है अपना इंजन का डीजल पंप। ये पुराना प्लंजर है और नया लगाने वाला हूँ मैं इसके अंदर। तो जी ये नया प्लंजर है। बिल्कुल ही बहुत नॉर्मल और नया। तो जी इसका अगला हिस्सा लग चुका है प्लंजर अंदर, मैंने अगला डाल दिया हिस्सा। तो ये पीछे वाला है, ये वाली पेन है पीछे वाली, बाकी मटेरियल भी पड़ा हुआ है। ये कंप्लीट हो चुका है हमारा डीजल पंप। तो अभी इसको मैं लगाने वाला हूँ अंदर गराज बक्से के। मीटर एक को जाए चल रहे। तो जी अभी मैंने जो है ना वो डीजल पंप भी लगा दिया और रेस्टोरेट भी लगा दिया है, उस टापे के ऊपर जैन भी लगा दिया है। तो आधा काम बीच में ही रह गया। जो मेन बिगन है वो वहीं पर सरगोदा ही भूल आए हैं। तो वो जब आ जाएंगे तो आगे वीडियो जो है ना वो शुरू करेंगे। अभी इसका मैं ब्रेक लगा देता हूँ। ये यहाँ पर जो आधा जो है ना क्रैंक फिट हो जाती तो फिर जो कोई मसला नहीं था, क्रैंक वजह तो मसला बन गया है। अभी आ जाते हैं तो इसको जो है ना फिट करते हैं इंशाल्लाह। और जी अभी मेन बिगन आ गए हैं, सरगोदा से आ गए हैं mr.asghar। तो अभी इसको जो है आगे काम शुरू करते हैं। मेरा काम आनंद के पर्ची करनी अपने मान आनंद काम माल निकले तो ये जी बिगन पीस है 100 नंबर की और मेन भी 100 ही है, 50 नंबर की। ये वाटर प्लंच है। तो क्रैंक लग चुकी है और गिरारियाँ भी फिट हो चुकी हैं, बिल्कुल गवर्नर भी लग चुका है। आगे इसका जो है काम शुरू करते हैं। ये इसका जाना है काम नहीं आ सकता, काम नहीं आ सकता। जरूरत होगा ऊपर से
दुकान था इन लोगों का इनाम के लिए ये दोबारा तो शुक्र करे ने साडा बेल ही गया बैठा वो भी अभी कहीं दुकान तो बाहर खल्ला उसे छोड़ सफाई अंदर करेंगे पाया ये नहीं को साथ पहले वो टेंशन है खल्ला हम तक खोल गई ना मत गिर पता ना कौन पता था भी बची लाग गई क्योंकि ये खत्म कर ले बात पता नहीं अल्लाह करे साल लगा डाक चढ़ गई मैं चुका काम तो व्हील प्लेट भी कंप्लीट हो चुकी है तो अभी इसको कार्टर लगा कर व्हील लगा देंगे अभी ओके बाबा नहीं ये सान खुश की रखना ये नेट पे चढ़ेना मत मैंने देखना मैं का बहने सानू देखना हो तो सेकंड लान देना ये काम नहीं कोई नहीं संगत है साडे नाक वे खंडेड़ी हालत काल पीछे सी होई पई है मेरा एक सब्सक्राइबर बद सी व्हील और जी गरारी बक्सा भी लग चुका है ऑयल पंप भी लग चुका है कुछ नहीं हो पेन होनी है तो पिस्टन भी डाल दिया है बिल्कुल फिट है टॉप भी और अभी इसको मैं गैस्केट लगाकर हेड जो है ना वो लगा दूंगा ये गैस्केट है लग ही नहीं फिलहाल हेड जो है ना वो कंप्लीट हो चुका है लग चुका है तो अभी इसको टैपर जो है ना वो मैं करूँगा टैपर वीडियो लगाऊंगा टैपट भी हो चुके हैं तो अभी टैपट कवर मैं लगाऊंगा साज हो चुके हैं और ढकना चाल है और थोड़े कोई बात मारवा खराब हो चल मरे वीडियो दी तू कुछ बात अच्छा ये ना पानी शानी ला के पानी बोर दस चाव है पानी चाव है हां तो बाल नहीं चलाएंगे पहले न पानी हो आज शाम में पाई तो चलो जी माशाअल्लाह
जी इंजन हमारा बिल्कुल रेडी है और स्टार्ट भी हो चुका है और देख सकते हैं आप माशाल्लाह से कितना खूबसूरत चला है। और इसका जो है ना तो मटेरियल मैं पुराना दिखाता हूँ। जो इसमें कट्टा खोला है, बड़ा सा कट्टा खोला है इसमें ब्लैक कलर का। ये देख सकते हैं ये कट्टा निकला है। ये देख सकते हैं गिरारियों का क्या हाल किया है इसने यार। ये देख सकते चैनवेट का क्या हाल है। और ये देख सकते हैं गवर्नर और बाकी मटेरियल पिस्टन स्लीप सब कुछ यहीं पर है। और आपने देखा हमने क्या सा सामान पहना है। तो पहली बार मैं कुछ आपसे मांग रहा हूँ कि वीडियो पर 500 1000 व्यू चाहिए। माशाल्लाह आप पता कर देंगे वीडियो पर। और ये चाची की ना ख्वाहिश है कि इस पर 500 लाइक और व्यू आए 1000। तो आप लोग को बहुत मेहरबानी होगी। अल्लाह हाफिज़। और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को 500 लाइक तक आपने पहुंचाना है, मेहरबानी। अल्लाह हाफिज़।